girls. Hello. I'm very excited क्योंकि ये हमारे time है, like for just us girls to have a little time together. And before we get into our love lesson, I wanted to spend some time with you, talking to you about something very important. अब हम लोगों को लग रहा था कि हमको क्या सिखाने वाले हैं. एक तो excitement भी था कि प्यार का first lesson क्या होगा. Well. Today's subject is attraction. Jacqueline, what was the first thing you saw in Varun? His body. Body? Body matlab, what about his body? Very fair. And jab wo hug karta hai mujhe to I feel very sticky obviously because I'm big, so I can't, you know, go hugging a skinny guy. Okay, Asha. उसका बॉडी शेप मुझे बहुत पसंद है और जब मैं उसे हग करती हूँ मुझे पता ही नहीं चलता मैंने उसे हग किया है तो मुझे फीलिंग ही होता है. Come on, Pasha, tell me. First time I saw Raj from back. So what I see it, his booty. Oh, come on now. Put it not only for girls, for guys, when guys are nice. A boy's is super important. Pasha ne sab bata diya. Mujhe aisa lag raha tha ki sab aise kaise bata sakte hain itna kuch. Oh my god, you guys are making me miss Karan. So I'm going to tell you what I physically think is very attractive about Karan. Okay, so now that I know what attracted you to your partner, I want to now flip it. It's 2016. And it's very important for women to feel attractive and sexy and beautiful and romantic. Yes? Yes. So now, here's what I want you to do today. There are cue cards behind you with a pen. Please take them. Ye cue card mein, you need to write one part that attracts your partner the most. Okay, perfect. कुछ और सरप्राइज है ओके बाद में बताएंगे बट राइट नाउ आई एम गोना लेट करण कम इन बिकॉज ही इज गोना टेक ओवर विद द बॉयज. एकदम क्लासरूम वाली फील आ रही थी और एक क्यूरियोसिटी हो रही थी कि आगे क्या होने वाला है. कैसे हैं आप लोग? बढ़िया. खुश? हम लोगों को मिस किया लड़कियों ने कि नहीं? बहुत ज्यादा. बिफोर वी स्टार्ट आवर फर्स्ट लव लेसन मैं अपने साथ कुछ लाया हूँ. एक माचिस की तीली है, इसको जब आग लगाओ तो वो जलती है. अगर अच्छी क्वालिटी की है तो थोड़ी देर जलेगी, कभी ना कभी आके इसको बुझना ही है. और कभी कभी हम खुद ही बुझा देते हैं. आप लोग सोच रहे होंगे कि यार ये हमें माचिस की तीली क्यों दिखा. एक्चुअली ये माचिस की तीली नहीं, ये रिलेशनशिप की अट्रैक्शन बिट है. स्टार्टिंग में आप लोग मिलते हैं, एक स्पार्क होती है, कहीं ना कहीं आग लगती है. वो आग कुछ रिलेशनशिप्स में थोड़ी देर तक जगती है, कुछ रिलेशनशिप्स में थोड़ी ज़्यादा देर तक जगती है, कुछ रिलेशनशिप में खुद बुझ जाती है और कुछ रिलेशनशिप्स में हम खुद बुझा देते हैं. एंड द की टू अ हैप्पी relationship is definitely to keep the fire alive. Simple. Yes. Yeah. हम शायद बोलते नहीं हैं लेकिन physicality, attraction ये सब चीज़ें बहुत important होती हैं. So आज की हमारी exercise इसी के बारे में. लड़कियों के cue cards आ चुके हैं. Okay. अब देखते हैं कि आप लड़कों को कितना मालूम है अपनी अपनी girlfriends के बारे में. So the rules of the game are this. Each couple comes and sits on these two lovely stools, and the boy gets three chances to guess which area attracts your partner the most. एक तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को सुनकर के सबकी तोते उड़ गए. Well, the catch is, आपको उस बॉडी पार्ट को किस करना. So the first couple up, Basha and Kamraj, come on down. जब मेरी बारी आई तो मतलब मेरी शक्ल देखने लायक थी यार. मतलब ये मेरा तेरी गर्लफ्रेंड है पर बाद में मेरी. Come on, Kamraj, take moving on. Let's let them guess.
Would you like to tell him where it is or show him? Why don't you show him? क्या वो लड़का चेंज करें? मैं रेजिस्ट कर रही थी तो मैं चाहती थी कि उसको समझ में आए कि यार वो उसको नहीं पसंद आ रहा है. This is about the girl's needs. You don't treat a woman like an object anymore. यही exercise है. Okay? So it's about her needs. You're learning about them. मैं तुम्हें जब बोल रहा हूँ कि यहाँ देखो तो you have to trust me. आपको देखना है इस तरफ. तुम्हारे नोज पे वहां मैं किस करता क्या फर्क पड़ता? मुझे लग रहा लेकिन तुम्हें लग रहा था कि मैं अपर लिप्स पे किस करूंगा या लोअर लिप्स पे किस करूंगा, इससे तुम्हें प्रॉब्लम थी. बट यू हैव टू ट्रस्ट मी. ओके गाइस, थैंक यू. कम ऑन. चलिए, भव्या हैज लर्नड समथिंग अबाउट रशिका टुडे. अब हम थोड़ी देर बाद आपको मिलेंगे आपके अगले लव असाइनमेंट के लिए. तब तक के लिए अपनी अपनी माचिस की तीलें लेकर यहाँ से आप जा सकते हैं. लव लेसन में किए गए एक्सरसाइज के कारण कुछ कपल्स के प्रॉब्लम्स बाहर आ गए, लेकिन कपल्स ने लव लेसन में क्या सीखा और क्या नहीं बहुत जल्द दिखने वाला था उनके पहले लव असाइनमेंट में. MTV Love School Season 2. It's been a lovely day with you girls and I'm happy to have you again this evening. इस दुनिया की किसी भी किताब में सब जगह एक ही चीज लिखी होती है कि हाँ, आपका सोलमेट तो है. Touch of love. जहाँ हम जानना चाहते हैं कि क्या आपका पार्टनर अब भी आपके साथ एक मैजिकल तरीके से कनेक्टेड है. है यहाँ पे दो पोस्ट जहाँ पर टांगे जाएंगे आपके बॉयफ्रेंड्स एक एक करके. हार्ट रेट मॉनिटर है और एसेंस ऑयल्स हैं और आप लड़कियों के हाथ में ये हमारे स्पेशल लव स्कूल के नंबर्स होंगे. आपके बॉयफ्रेंड्स एक नंबर गेस करेंगे और जिस लड़की के हाथ में वो नंबर होगा वो लड़की वहां जाएगी. पीछे से खड़े होके कहीं पर भी मसाज कर सकते हैं, जैसे कि बैक, नेक, शोल्डर्स, हेड, आर्म्स. मैं थोड़ी सी एप्रिहेंसिव हुई थी, थोड़ी सी कंफ्यूज हुई थी और डर रही थी अगर ऐसा मसाज जैसा कुछ करना होगा तो मैं कंफर्टेबल नहीं रहूंगी. मुद्दा ये है कि क्या आपके बॉयफ्रेंड्स 30 सेकंड के अंदर पहचान पाएंगे कि ये टच ऑफ लव किसका है, उनकी गर्लफ्रेंड का या फिर किसी और. I was like, oh my god, 7 girls will do massage for my boyfriend, then I have to do massage for some boys. जो बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड को सबसे जल्दी पहचानेगा वो कपल हमारे आज के असाइनमेंट का कपल ऑफ द डे होगा. हम ये सोच रहे थे मैं और अनुषा, जब यहाँ पर एक बॉयफ्रेंड खड़ा होगा और किसी और की गर्लफ्रेंड उसे मसाज कर रही होगी तो बाय चांस अगर उसकी हार्ट बीट तेज हो जाए तो कैसा लगेगा? मैं कुछ ज्यादा इनसिक्योर रहती हूँ उसे ले लेके. कोई बंदी देख भी ले तो मेरा बस ऐसी है खा जाना है, मार डालना ऐसे जान से. तो मतलब मेरी तो पूरी जल के दम राख हो गई थी. Oh my God. Jacqueline's already ready to hit Varun before anything has happened. एक और चीज, your strategy has to be आप ये assignment जीतेंगी तब अगर किसी और का boyfriend आपको अपनी girlfriend समझ जाए, ताकि जब आपका boyfriend आपको recognize कर लेगा कम समय में आप बाकियों को eliminate कर रही हो. Do you understand the strategy here? Let's not cheat. Don't giggle. Don't, because obviously sound hota hai to obvious hota hai. Aur love exams, love assignments jeetna bahut bahut zaruri hai. Pichli baar elimination nahi hua tha lekin is baar aisa kuch nahi hoga. Which reminds me, pichli baar ke hamare love exam mein ek couple jeeta tha, so us couple ko ek advantage hai. Jo couple hara tha us couple ke liye ek disadvantage bhi hai. और हमारा पिछला लव एग्जाम कौन जीता था और कौन हारा था ये हम आपको वक्त आने पर ही बताएंगे. Well, let's see how well they know your touch of love. आओ बकरा नंबर वन. हिमराज, कैसा लग रहा है? Yeah. वो तो दिख रहा है. आपको क्या लग रहा है कि आपके साथ क्या होने वाला है? कोई अंदाजा नहीं है. ऐसा है कि आप एक से लेकर आठ के बीच में कोई भी एक नंबर चूज करेंगे, उस
नंबर के पीछे एक लड़की असाइंड है, वो हमारे कंटेस्टेंट्स में से कोई भी हो सकती है, शायद आपकी गर्लफ्रेंड, शायद नहीं। ठीक है। जब आप कोई नंबर चूज करेंगे, वो ही उस नंबर की लड़की आपके पास आएगी और आपको पीछे से मसाज करेगी। जैसे ही आपको पता चल गया कि ये जो लड़की आपको हाथ लगा रही है आपकी गर्लफ्रेंड है, आप वहीं पर इस गेम को रोक सकते हैं। ठीक है। चलिए अब मैं आपके कान के ऊपर एक हेडफोन लगाऊंगा जिससे आपको कुछ सुनाई ना दे सके। एक नंबर चूज करो। 2। ऑफ यू गो, नंबर 2। आपका समय शुरू होता है अब। ऑयल से मुझे थोड़ी सी इरिटेशन है, तो मेरी बॉडी में ऑयल लगा में है, ये कौन है? अब तुझे डिसाइड करना है हाँ या ना। नहीं है। अगला नंबर चूज कीजिए आप। 5। पिछली मसाज कैसी थी? मर्दों जैसी मसाज थी ये। थैंक यू यार, मेरे ट्रेनर के लिए तुमने अभी बड़ा अच्छा वो दे दिया है, मेरा ट्रेनर मशहूर हो जाएगा। चलिए वरुण अगला नंबर बताइए। 6। डेफिनेटली नहीं है। चलिए अगला नंबर चूज कीजिए। 5। हार्ट बीट बढ़ रही है। जैकलिन हमेशा जानती है मेरे को ना बाइसेप पे मसाज लेना पसंद है, तो कोई इससे नीचे आया ही नहीं, वो यहाँ तक आई, तो मुझे लगा जैकलिन ना मुझे हिंट दे रही है। जैकलिन है, थोड़ा समय देखा तो जवाब लेते, नहीं ही वो ओवर कॉन्फिडेंट, ये जैकलिन है। और यहाँ खड़े होकर मैं गालियाँ दे रही इनको अंदर से कि नहीं मैं वो जैकलिन नहीं है, बदलो। आपको कैसे पता चला? उसके टच चला गया, मुझे जिस तरह की छूती है आई डोंट थिंक सो ये टच किसी और लड़की में हो सकता है। अगर वो मुझे मसाज भी देती है वो मेरी बॉडी को फील करेगी। आई वाज सो इमोशनल ऑलरेडी एंड काफ़ी बुरा लग रहा था मुझे, मैं तो किस बात की थी कि किसी और लड़की को मैं ही समझती, कह रहा उसकी फील बहुत अलग है, उसका टच मेरे बदन को करंट देता है, जबकि कोई तीसरी लड़की कैसे करंट दे सकती है तुम्हें? वो मैं नहीं थी। ये भी बता दीजिए कि कौन था। I'm sorry यार। जैसा कि मैंने कहा, कभी कभी आप उस टच को, उस मैजिक को जो आपके बीच में से एक करंट जाता है, उसे भूल जाते हैं। सी, हमारे बीच टच है, तुम जानती है ना। When we touch each other, वो कनेक्शन है, but it's just a mistake। उस गलती को सुधारने के लिए हम यहाँ पे आए हैं, and I'm sure we'll fix it। Okay, Varun। Just broke down, मैं गुस्सा क्या, मतलब सब कुछ मैं बस टूट गई थी, बस कुछ था ही नहीं करने को, मुझे बहुत बुरा लग रहा था एंड बस मन कर रहा था कि घर चली जाऊं एंड बहुत बुरा लग रहा था, मैं बस रो पड़ी, रोक नहीं पाई अपने आप को मैं। हनी। हाँ जी पाजी। अब एक चीज मैंने पहले बताई थी कि हमारा जो पहला लव एग्जाम था उसमें जो जीतेगा उसे एक एडवांटेज दी जाएगी और जो हारेगा उसे एक डिसएडवांटेज दी जाएगी, राइट? तो आप और आपकी गर्लफ्रेंड अर्शिया हमारा लव एग्जाम हारे थे। आपका डिसएडवांटेज ये है, जब आपको कोई लड़की पीछे से मसाज कर रही होगी, हम आपको आगे से डिस्ट्रैक्ट करेंगे। कहीं ना कहीं मैं कॉन्फिडेंट भी था कि मैं कर लूंगा, क्योंकि जितनी भी रुकावटें आए मैं कॉन्फिडेंट बहुत रहता हूँ हम लोगों को लेके। चलिए एक नंबर चूज कीजिए। 7। मेरी तो तुम जान जल गई थी, मन कर रहा था जाके खींच के फेंक डालूं मैं इसको, मसाज करना स्टार्ट कर दूं। माइंड ब्लोइंग, हम सब शॉक्ड हो गए थे साला, मेरा इसे पता नहीं। वो बंगाल से स्पेशल परफ्यूम लेके आई थी, शैंडी को इंप्रेस करती है जिस स्प्रे से,
वो स्प्रे की खुशबू चार रूम तक जाती है जहाँ वो रहती है। चलिए अगला नंबर बताइए। थर्ड। जब उसने नंबर 3 बोला जो कि मेरे पास था तो मैं थोड़ी सी खुश हो गई। हाँ, बंदे ने मुझे बुला लिया। बोलो। बेबोदी। ऐशा। पक्का। हाँ, क्या हुआ बेटा, इतनी बड़ी गलती? तेरे को मालूम है ना कि तू पिछला एग्जाम हारा है, इतनी जल्दी क्या थी? क्या गधा है यार तेरा बॉय, हर जगह तेरे को डिसअपॉइंट कर रहा है। बोल कुछ उसको। आशा, आप इतनी इमोशनल क्यों हो रही है? वो रो रहा है। रोना बनता है क्योंकि गरम वैक्स लगाने के बाद भी तुझे पता लग गया कि तेरी गर्लफ्रेंड। वाओ। चलिए, मुझे तो काफी टेंशन था, हार्ट बीट बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, गाने वाने चालू हुए, आई वाज लाइक जस्ट डोंट लूज योर कंपोजर, जो भी होगा दिमाग लगाओ अपना, सब दिमाग का ही खेल है, बॉडी तो यूज करना नहीं है। चलिए भव्य, अपना नंबर चूज कीजिए। पहला 4। मुझे इतना पता था पहले गर्लफ्रेंड नहीं बनी है, ज्यादा मैंने भी मसाज नहीं दिया है तो पक्का हार्ट रेट बढ़ेगा। एक पॉइंट पे ये भी बुरा लग रहा था कि यार कैसा है ये यार, इसकी किसी से भी हार्ट रेट बढ़ जाती, कैसा लड़का है ये? हार्ट बीट बढ़ रही है। यस भव्य। नो सर। ऐशा। या। चलिए अगला नंबर बताइए। नो सर। क्यों सर? ये जहाँ मैं प्रेफर करता वहाँ पे टच नहीं कर रही है। आई मीन इसका टच इज क्वाइट क्लोज टू हर, उसका प्रेशर वगैरह एंड उसका वो कोल्डनेस वगैरह सब सेम है ऑलमोस्ट। इतना ज्यादा इरिटेशन हो रहा था मुझे कि भव्य बोलते जा रहा है, एक एक पॉइंट बोलते जा रहा है। और आप कहाँ प्रेफर करते हैं? सर वो बोल दूंगा तो बोल दूं क्या? शट अप, शट अप, शट अप, नो। ये थोड़ा बॉडी के अपर साइड पर प्रेफर करती है। नो नो। चलिए नेक्स्ट नंबर बताइए। 1। नो। नेक्स्ट नंबर भव्य। 2। नो नो। राशि का प्रधान। वो बहुत ध्यान से मैं सुन रही थी कि वो कैसे वो सर्कल करके मसाज करती है, कहाँ से स्टार्ट करती है, कैसे करती है, तो मैंने प्रॉपर उतने ही प्रेशर से, उतने ही तरीके से मैंने मसाज करी क्योंकि वो दोनों तरफ का गेम था। कैसे पता चला? आई एम नॉट श्योर वो राइट था कि नहीं। दिस वॉज द फर्स्ट हैंड जो आराम से जिसने टच किया एंड विच स्टार्टेड गोइंग कम्फर्टेबली, सो दैट्स हाउ आई थॉट इट शुड हैव बीन। राशिका, राशिका आपको कुछ बोलना? You want to break the news? I thought you'll understand. I mean, you know main tumhe kahan pe touch karti hu, I guess. The shoulders. Where in the shoulders? On this bone. Yes. Ek baar batao. 3 ladkiyan reject karne ke baad aapne jo number select kiya tha wo Rashika ka tha. Lekin maine use mana kar diya jaane se. Kyunki mere mana karne ke bawajood bhi उसने आपको प्रॉम्प्ट किया। प्रॉम्प्ट? या। शट अप, शट अप, शट अप, नो, नो। राशिका, ये असाइनमेंट आप हारी हैं, भव्य नहीं। डिस्क्वालीफाई भी कर सकता था पर मजा नहीं आता। मैं चाहता था कि आप हारो, हारो किसी और से, और याद रखना अगर नहीं बोला होता उसको चुप करो नहीं बोला होता तो मैं आपको जाने देता और आप ये जीत जाते। आपकी गलती है ये।
उसका नहीं तो उसको ब्लेम मत करो. एंड दिस टाइम इट्स कॉस्ट यू. एंड नाउ इट्स योर फॉल्ट. डोंट यू डेयर ब्लेम हिम. एंड दिस इज व्हाई योर रिलेशनशिप सफर्स. कम नेक्स्ट वन प्लीज. इसको कुछ नहीं पता होता है, बस चीजें अज्यूम करती है और ये अज्यूम करने के चक्कर में ये सामने वाले को भी पोपटी समझती है. जो खुद खुद को कुछ नहीं पता तो सामने वाले को भी कुछ नहीं पता. अरे तुम बीच में मत बोलो यार. भुवन आपको पता क्या होने वाला आपके साथ, राइट? हाँ जी. लेकिन एक बात है यार, पिछला जो लव एग्जाम हुआ था, हाँ जी, मैंने कहा था कि जो उसमें लास्ट आएगा उसको एक डिसएडवांटेज मिलेगी. हाँ जी. और मैंने ये भी कहा था कि उस लव एग्जाम में जो फर्स्ट आएगा जी उन्हें एक एडवांटेज मिलेगी. कांग्रेचुलेशंस, आप और रंजना हमारे पहले लव एग्जाम के विनर्स हैं. अब एडवांटेज ये है कि आप किसी एक लड़की को दोबारा आपको मसाज देने के लिए बोल सकते हैं अगर आपको लगे कि आपको एक और चांस चाहिए, ताकि आप अच्छी तरह से डिसाइड कर सके, आप अपनी एडवांटेज को इस्तेमाल कर सके. चूज अ नंबर. अगर आप चाहो तो ये वाली मसाज भी एक मिनट और एक्स्ट्रा ले सकते हैं. हाँ, मैं ये एक बार लेना चाहूंगा. एडवांटेज यूज करूंगा. अभी करेगा कि आगे करेगा? अभी दूसरी लड़की पे एडवांटेज यूज करे, देख ले, चांस है तेरे पास, आगे कहीं यूज कर ले. चलो ठीक है, बाद में यूज. बहुत बुरा लगा था कि भुवन couldn't recognize, जबकि मैंने उसको सारे हिंट दिए थे कि मैं ही हूँ. अगर वो सेकंड थॉट देता तो अपनी गर्लफ्रेंड को शायद पहचान लेता, लेकिन he was more into enjoying that massage. Okay. I guess ये मेरी गर्लफ्रेंड ही है. कैसे, क्या हुआ और आपको लगा कि यही सही चॉइस था? एक्चुअली रांझी के हाथ बहुत छोटे हैं, एंड उससे पहले जितने भी मैंने हाथ मतलब फील किए हैं वो थोड़े से साइज में बड़े थे. बाय द साइज ऑफ द हैंड मेरे को फील हुआ. वेल, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको गलत फील. ओके, मैंने तभी बुलाया गया. रंजना काफ़ी पहले आके आपको मसाज करके जा चुकी थी और आपने चॉइस नहीं लिया. I'm sorry. चलिए. That time था, they look like, Le- oh, oh, what know, the like fuck three dogs. Like, sorry baby, it was like sorry. जगनूर एक नंबर चूज कीजिए. 3. अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि ऐसा मेरा तरीका है ही नहीं, तो मुझे नहीं पता उन्होंने क्या सोच के क्या किया. मतलब मुझे बहुत बुरा लगा. That is the fastest decision. मतलब ना हार्टबीट चेक की ना मतलब मैन वैमी. कैसे हुआ ये? क्योंकि मैं कल रात को ही बैक मसाज ले रहा था तो मुझे लगा शायद ये मोनिका का ही टच था. वाओ, अमेजिंग कॉन्फिडेंस यार, इतना अमेजिंग कॉन्फिडेंस. मतलब आसपास भी नहीं है वो मोनिका के. मोनिका तो नहीं. मेरा फर्स्ट गेम कैसे? आपकी गलती नहीं है एक्चुअली. आज अर्शिया ने 2-4 विकेटें तो गिराई दी हैं. जगनूर को तो मैंने मतलब उसके
मतलब बैग के पास से उकसा दिया तुझे नूर को। उकसाया नहीं, मैंने भी वही ट्रिक उस पर आजमाई तो उसने, मतलब वो बेवकूफ है यार, इसमें मेरी गलती नहीं है, मेरा जो काम था मसाज करना मैंने इसका किया। काम है मसाज करना। मतलब वो लेसन में, वो असाइनमेंट में था कि मुझे मसाज करना है, वो लोग का दिमाग मतलब यहाँ भटकाना है, जो मैंने किया। संदीपान, यस, गुड जॉब, गुड जॉब सर। संदीपान, आपको इप्सिता का मसाज कैसा लगा? अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा ना? पता नहीं है कि वही था क्या, पर लगा तो वही है। पहले नंबर पे आपकी गर्लफ्रेंड ही आई थी जिसको अपने पता चल जाता है। आइए आइए बैठिए। ना रोना आ रहा था, थोड़ा हटके भी लगा कि कैसे बोल सकता है, लेकिन ठीक है, मैं इसको कुछ नहीं बोला, वैसे ड्रामा बाबा नहीं किया, रोया नहीं। तो नंबर 8 रशिका है शायद से, रशिका है। कौन सी वाली रशिका की बात कर रहे हैं? अपने वाली। कि बंदी काफी शॉक्ड में थी कि कल ही तो मसाज दिया था मैंने तुम्हें, फिर भी तुमने मेरा हाथ नहीं पहचाना। सो गाइस, क्लियर कट विनर है कपल ऑफ द टच ऑफ लव, लव असाइनमेंट। हेमराज एंड पाशा ऑटोमेटिकली आप माय डियर लास्ट में हैं, क्योंकि आप डिस्क्वालीफाई हुए। बाकी लोग जो लास्ट और टॉप के बीच में हैं, जिन्होंने गलत आंसर्स दिए, डिसएडवांटेज ये है कि अगर अगले लव एग्जाम में आप में से कोई एक फर्स्ट नहीं आया तो आप अगले जजमेंट नाइट में डायरेक्ट बॉटम में। Make sure that you win the next love exam. ऐसा लगा failed, totally failed. It was a very very tough moment. मेरे लिए बहुत tough moment था. जाइए rest कीजिए, love exam की तैयारी कीजिए. Bye. Don't fight too much.